अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज हम 40 वाट एलईडी बल्ब को रिपेयर करने का तरीका आपसे शेयर करेंगे। वीडियो को मुकम्मल वॉच करें। आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ।